ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਹਾਂ ਕੁਝ ਕਹਿਣ ਜੋਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਗੁੰਗਾ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਕੁਝ ਕਹਿਣ ਜੋਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਬਸ ਸਟੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਈਡ ਤੇ ਖੜਾ ਸੀ ਤੇ ਬੱਸ ਨੇ ਟਰਨ ਲਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਲੈਫਟ ਸਾਈਡ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਾਰਾ ਡੈਮੇਜ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀ ਜੇ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਆਮ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਜੋਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਈਆਂ ਟੁੱਟਣ ਨਾ ਦੇਈ ਮੇਰਾ ਹੌਸਲਾ ਲੋਕੀ ਸ਼ਾਮ ਬਈ ਤੋਂ ਬੂਹੇ ਪੇੜ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਫੇਮਸ ਗਾਣੇ ਲਿਖੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਗਰ ਸੀਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਗੀਤ ਗਾ ਕੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਗਏ ਪਰ ਰਾਈਟਰ ਨੂੰ ਰੈਕਗਨੀਸ਼ਨ ਉਹ ਪ੍ਰਸਿੱਧੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਪਾਉਂਦੀ ਇਹ ਜੋ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਸਾ ਇਹ ਤੇਰੀ ਏ ਰਜ਼ਾ ਕਈ ਉਸਤਾਦਾਂ ਕੋਲੇ ਜਾਣਾ ਵੀ ਸਾਡੀ ਆ ਗਾਣਾ ਲਿਖਿਆ ਮੈਂ ਰੱਖ ਜਾ ਯਾਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਂਦ ਆ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਆ ਉਹਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਮਿਲੇ ਜਾਂ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਨਾ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਟੁੱਟਣੇ ਨਾ ਦੇਈ ਮੇਰਾ ਹੌਸਲਾ ਲੋਕੀ ਸ਼ਾਮ ਬਈ ਤੋਂ ਬੂਹੇ ਪੇੜ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਦੇ ਸਮਾਂ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੈਂ ਹਾਂ ਯੋਗਿਤਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਾਸੇ ਕੁਝ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜੋ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਹੀ ਬਦਲ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬੇਹੱਦ ਮਸ਼ਹੂਰ ਗੀਤ ਲਿਖੇ ਗਏ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਾਏ ਹੋਏ ਗੀਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜੇ ਸਾਰੇ ਗਾਇਕ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸਿੰਗਰ ਬਣ ਗਏ ਪਰ ਇਹ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਆਖਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਅਤੇ ਕੀ ਅਜਿਹਾ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਕੋ ਦਮ ਪਿੱਛੇ ਚਲੇਗੀ ਪਰ ਅੱਜ ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਣ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਨੇ ਸਿੱਧਾ ਚੱਲਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹੈਰੀ ਹਰਪਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦਰਸ਼ਕ ਸਮਰ ਨਿਊਜ਼ ਚੈਨਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਆਦਾਬ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਗੀਤਾਂ ਨੂੰ ਲਿਖਣ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਸ਼ੌਂਕ ਕਿਵੇਂ ਪਿਆ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਇਸਦੀ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਈ ਸ਼ੁਰੂਆਤੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀਗਾ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਣਦੇ ਸੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਗੀਤ ਲਿਖੇ ਕਿੱਦਾਂ ਜਾਂਦੇ ਆ ਬਸ ਆਮਦ ਜੋ ਕਾਪੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਾਈਨਾਂ ਲਿਖ ਲੈਣੀਆਂ ਬਸ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਬਸ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਇੱਕ ਚਟਕ ਜੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿ ਲਈ ਉਹ ਲੱਗ ਗਈ ਬਸ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣਨਾ ਵੀ ਗਾਣੇ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣਦੇ ਨੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਬਸ ਇੱਦਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਰਦੇ ਫਿਰ ਸੰਗਤ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਏ ਜੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਗਾਣੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਣਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੰਗਤ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਸਲੀਕਾ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਗੁਰੂ ਵੀ ਧਾਰਿਆ ਗਿਆ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਇਸ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਧਣਾ ਹੋਵੇ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਵੀ ਧਾਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਮੈਂ ਰਾਈਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਾਈਟਿੰਗ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਸਿੰਗਰ ਵੀ ਹਾਂ ਜੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਉਸਤਾਦ ਸੀ ਉਸਤਾਦ ਬਰਕਤ ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਸੋ ਉਹ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠਾ ਜੀ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਫੇਮਸ ਗਾਣੇ ਲਿਖੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਗਰ ਸੀਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਗੀਤ ਗਾ ਕੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਗਏ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਲਿਖਾਈ ਹੈ ਪਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੰਗਰ ਤਾਂ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਪਰ ਰਾਈਟਰ ਨੂੰ ਉਹ ਰੈਕਗਨੀਸ਼ਨ ਉਹ ਪ੍ਰਸਿੱਧੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਪਾਉਂਦੀ ਮੈਡਮ ਹਰ ਸਮਾਂ ਸਮਰੱਥ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਨਾ ਸਮਾਂ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਲਿਖਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਅਹਿਮੀਅਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਵੀ ਲਿਖਣਾ ਜਾਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਹਦੀ ਵੀ ਜਾਂ ਗਾਣਾ ਲਿਖਣਾ ਚਲੋ ਲਿਖ ਦੇਣਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਚਾਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦਿਖਾਈਏ ਯਾਰ ਵੀ ਮੈਂ 4 ਲਾਈਨਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਦ ਗਾਣਾ ਵੱਜ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਐਂ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਲੱਗਣਾ ਕਈ ਉਸਤਾਦਾਂ ਕੋਲ ਜਾਣਾ ਵੀ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਆਹ ਗਾਣਾ ਲਿਖਿਆ ਮੈਂ ਰੱਖ ਜਾ ਯਾਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਟਾਈਮ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਗਾਣਾ ਤਾਂ ਚਲੋ ਜੀ ਚੱਲ ਗਿਆ ਅਤੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਂਦ ਆ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਆ ਉਹਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਮਿਲੇ ਜਾਂ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਨਾ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਬੜਾ ਦੁੱਖ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਹੈ ਜੀ ਸੋ ਲੈ ਦੇ ਕੇ ਫਿਰ ਇਹ ਸਮਝੌਤੇ ਕੀਤਾ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਪ ਹੀ ਗਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਆਪ ਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲਾਈਨ ਹੀ ਚਲੋ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬੜੀ ਮਸ਼ੱਕਤ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਰਾਈਟਰ ਦੀ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਸਿੰਗਰ ਤਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੇਸ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪਰ ਇੱਕ ਰਾਈਟਰ ਜੋ ਕਿ ਪਰਦੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਸਟਰਗਲ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਰਾਈਟਰ ਗਾਣਾ ਨਾ ਲਿਖੇ ਤਾਂ ਕੀ ਗਾਏ ਗਾਣ ਵਾਲਾ ਕੀ ਗਾਏਗਾ ਜੀ ਤੋ ਮੈਂ ਇਹੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਜੇ ਕੋਈ ਲਿਖਦਾ ਸ਼ਬਦਾਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਵੀ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਜਾਣ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਮਹੱਤਵ ਰੱਖਦਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਉਹਦਾ ਉਹਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੰਦਾ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ ਲਿਖਦਾ
तो जो जिंदगी कुछ नहीं मंगता राइटर उन्होंने सिर्फ ये होंगे भी मेरा कुछ नाम हो स्ट्रगल तो यही है इस लाइन के तुम जितों मर्जी शुरू कर लो हर चीज़ के स्ट्रगल है बट जे चीज़ चलती है तो बाद दे विच नाम अगे आंदा ही आंदा जिन्ना मर्जी सच नूं दबा लो सच अगे आंदा ही आंदा हैरी हरपाल तुसी बहुत सारे गीत लिखे ने बड़े सोहने सोहने गीत भी थोड़े बहुत फेमस हुए ने मैं जरूर चाहूँगी साडे दर्शकां लई तुसी कोई एक अपने कुछ सत्रां जो तुसी अज तक लिखी हुई ने कुछ गा के सुना दो मेरा बड़े दिल दे करीब एक गाणा हुणे बड़े अच्छे पद्धर ते लॉन्च हो रहा सो मैं वो चार लाइनां सांझियां करनियां चाहूँगा दिल विच प्रीत हां बसी जो तेरी मैं जाना रब जाने वे अंदरों अंदरी रोंदा है दिल ते असी हस दे जग दे पाने सब कुछ जान दे हो है भी तेरे नाल नवोंदी रही सब कुछ जान दे हो है भी तेरे नाल नवोंदी रही ठोकरा भी खादिया ना खट्टी बदनामी मैं सांब सांब रखी तेरे प्यार दी निशानी में किंज टुटिया मेरिया सदरा हा होया ना तेनू खबरा फिर भी मन समझाउंदी रही सब कुछ जान दे हो है भी तेरे नाल नवाउंदी रही बहुत खूब बहुत सोहना बहुत खूब बिल्कुल क्योंकि जे असी स्टेज पर होंगे डेफिनेटली तुहाडे लई ताड़ियां तो बहुत वजनियां सी बहुत सोहना गाया तुसी हादसे की असी गल कर रहे सी क्योंकि जिंदगी दे विच कई बार कुछ अजिहे हादसे हो जाते हैं पूरी जिंदगी उस नाल बदल जाती है तुहाडी जिंदगी दे विच भी कुछ अजिहा ही होया किवें तुसी उस समय नूं वेखते हो तो वह समा कि हो जा सी मैं तो रब अगे अरदास करदा परमात्मा सब नूं तंदुरुस्तियां देवे ते किसी ते उहो जिहा माड़ा समा ना लैके आवे क्योंकि कई हादसे होंदे ने जिहड़ी तुहानूं झंझोड़ के रख देंदे ने अंदर तक तोड़ के रख देंदे ने उस हादसे ने 2011 दे विच मेरे नाल जो हादसा होया उहने मेरी जिंदगी बखेर के रख दित्ती सी पर एक रब जो करदा उह चंगे लई करदा जी मैं इस चीज़ नूं मन्निया उस तों बाद दे विच वी परमात्मा बड़ा बेअंत है उहदे जिहड़ी उहदी प्लैनिंग उहनूं नहीं समझ सकदे सी सो मैं भी पहला उस तो पहला डू इट काफ़ी गाया काफ़ी फेमस सिंगर नाल मेरे गाने आए ने फीमेल सिंगर नाल सो मैनू एक लगे भी जब मेरे नाल हादसा होया तो मेरी जिंदगी ही उतों ही बदलाव हादसा कि औखा समा जो आया थोड़े वो एक्चुअल कि आया मैं 2011 की गल कर रहा जी बस स्टैंड के साइड पर खड़ा सी तो बस ने एक टर्न लिया तो मेरे लैफ्ट साइड से जोड़ा वो सारा डैमेज कर दिता सो मेरे इतों जोड़े मित्र प्यारे से मैं चक के पी जी आई लैके आए तो जोड़ा वो समा मैं याद भी नहीं करना चाहता परमात्मा ने इन्नी कमेर रखी है तो भी मेरा सारा ये डायमंड ही है साहब लैफ्ट साइड है जी मेरी खत्म है सो मैं एक बड़ा व्डा योगदान समझता भी संगीत के संगीत का जोड़ा बड़ा मेरे उपर परमात्मा की ज उसतादा की बड़ी बरकत है ज बड़ी उन्होंने आशीर्वाद है जे मैं हो सकता भी जे मैं कितने आम बंदा हों हो सकता मैं मर जाता संगीत दे विच इन्नी क पावर है मैं ये जुड़िया रहा जो मेरे तो बहुत दुख की घड़ी सी उदो मेरा संगीत ने ही मेरा साथ दिता सो कई बार ये होंदा सी रोण की जगह मेरे गाने जिन्हों कह लिए भी लफज इदा दे शुक्रिया दे मुताबक मैं चार लाइना सुनानियां चाहता जी गुंगा सी ते अज हां कुछ कहन जोगा हो गया गुंगा सी ते अज कुछ कहन जोगा हो गया मेरे मौला मेरे साई मेरे उत्ते कीती नजर सुबली हां मित्रां प्यारियां च बहन जोगा हो गया साइयां टुटने ना दी मेरा हौं
हौसला लोकी शाम पई तो बूहे पेड़ लेंदे ने रब्बा टुटने ना दई मेरा हौसला लोकी शाम पई तो बूहे पेड़ लेंदे ने ए जो चलदे ने सा ए तेरी ए रजा ए जो चलदे ने सा ए तेरी ए रजा नहीं ते नकली साहां दे भी इत्थे मुल पैंदे ने रब्बा टुटने ना दई मेरा हौसला लोकी शाम पई तो बूहे पेड़ लेंदे ने। बहुत बहुत खूबसूरत बहुत उम्दा मतलब उस औखे समय में तुसीं शब्दां दे विच परो लिया इंडस्ट्री दे नाल तुसीं जुड़े हुए सी इंडस्ट्री दे विच क्योंकि कई बार जी होंदा आपां देखदे हां कि कई बार साथ आपां नूं मिल जांदा पर कई बार साथ नहीं भी मिलदा तो वह भी बड़ा झंझोड़ के रख दिंदा उस वेले ते जे तुसीं याद करो तां कौन कौन तुहाडे नाल खड़े आ क्योंकि जिहड़े नाल खड़दे ने उह हमेशा लई याद रह जांदे ने। बिल्कुल बिल्कुल सब तो वड्डी गल है कि मेरे उस्ताद बरकत सिद्धू साहब ने बड़ा आशीर्वाद दिता तो काफ़ी जिन्ने फेमस सिंगर से जिन्ने मेरे कुलीग से जो मेरे उस्ताद जी ने मानते थे सारे अच्छे मित्र मेरे मेरे नाल बहुत क्योंकि सब तो वड्डा आशीर्वाद से भी मैं कहना मेरे उस्ताद जी का मेरे संगीत प्रेमियों का तो जिन्हां नाल मैं शुरुआत की जिमें किसी ऑडिशन के जाके मैं जजमेंट भी करता रहा उन्होंने सो बड़े अच्छे मित्र रहे ने मेरे बड़े फेमस सिंगर ने तो उन्होंने बहुत बहुत धन्यवाद कर दिया मैं उस माड़े टाइम क्योंकि हुण तुसीं पहले जिवें तुसीं कहा कि राइटर भी रहे हो कंपोजर भी हो तुसीं पर अचानक तो हुण तुसीं खुद डिसाइड किया है कि हुण मैं भी गाना शुरू करूँगा अजिहा दिमाग दे विच किवें आया ते क्यों आया गाना तो पहले ही कहिंदा जी भी गाना तो गाना बड़ा औखा हैगा तो जे आपां गाने की गल करिए गाना तो बहुत दूर की गल आ बट भी एक कोशिश होंदी है जो परमात्मा वल्लों आमद होंदी है लफ्ज़ मैं कदे सोच के नहीं लिखदा भी मैं अज आ लिखना कई बार इदां दा सीन क्रिएट हो जाता जां कोई इदां दा माहौल बन जाता भी बगैर सोचे समझ जिहड़ी आमद हुंदी है मैं क्योंकि हुण ज़्यादा तरजीब सूफियाना नूं दिंदा सो मैनू बड़ा सुकून मिलता उस दी इबादत उस दी गल करके जां उस दे लफ़ज़ लिख के सो मैनू लिखना नहीं आउंदा ना मैनू गाउणा आउंदा सिर्फ यही बड़ी गल है भी जिहड़ी उहदी बख्शिश है उहनूं बस इदां करके बस झोली पवा ली ये निमाणे बंदे की पछाण होंदी है कि जो कहिंदा कि मैनू नहीं आंदा इह सिर्फ परमात्मा जो है जो मेरे को लिखवांदा है गवांदा है पर हुण जो तुसी एक समा जिवें तुसी औखे समय की भी गल की पर एक समा आया होएगा जिहा जो तुसी ये सोचा कि नहीं हुण मैं वापस मुड़ के खड़े होना है किवें दा वह पल सीगा तो किस चीज़ ने तुहानू इन्ना इंस्पायर किया कि हुण दोबारा मुड़ के खड़ा होना तो हुण मैं गायक भी बनना। मैं एक हॉस्पिटल दे विच गया सो मेरा दुख थोड़ा सी मैनू लग्या तो जब मैं हॉस्पिटल दे विच एक सीन देखिया भी मेरे तो भी बड़े दुखी पाए उ कईयां दे जिन्हां दे परमात्मा ने सब तो वड्डे शुक्र गुजार करदे आ भी जिन्हें हाथ सही सलामत दिते आ वह बंदा कदे गरीबी अमीरी च नहीं उन्हूं कंपैरिजन ना करे क्योंकि जे साडी तंदुरुस्ती परमात्मा ने सानू अखां हाथ दिते असीं सब तो अमीर बंदे हाँ। सो मैं जदों हॉस्पिटल दे विच गया तो मैं देखिया एक कोई सामने पेशेंट सीगा उहदे कोई दोन्ने हाथ नहीं तो एक कोई लेडीज़ आई उन्हां दे दोन्ने पैर नहीं तो फिर उहदा शुक्र गुजार किया बड़े दिल तो तह दिलों शुक्रिया किया भी नहीं तू मैनू बंदियां च रखिया तेरा परमात्मा तू वाकई जो कर रहे हैं तू बहुत मेरी जिंदगी दे विच तू मेरे संग है मेरे नाल है सो मैं तो शुक्र गुजार ही किया मैनू अपनियां जिहड़ियां चीज़ां सी वह मैनू अपना दुख मैनू घट लगन लग गया तो मैनू देख के भी परमात्मा ने किसी जगह पर बहुत सही रखे मैनू सो मैं उन्होंने लफ्ज़ों भी कई चीज़ों पर बयान भी किया कई सूफियाना जो लफ्ज़ मैं जी वो इबादत के शुक्रिया जगाना सो एक लफ्ज़ बिल्कुल मैं यही कहूँगी जो तुसी सूफी हुण तक जिवें जो सत्रां लिखे हुए ने एक छोटे जे बोल एक मैं तुहानूं सुणाना भी बंदा मैं करदा उस्ताद जी दीआं चार लैणां मेरी मैंने तेथों जुदा रखिया मैनू बंदा ते तेनू खुदा रखिया हां जद मैं ते तू दी हद मुक गई और फिर बंदा की ते मौला की जिन्ना अपने आप नू जान लिया हाँ ओ जग तो जुदा हो जांदे ने जिन्ना मुर्शद नू रब जान लिया
वो बंदे हो खुदा हो जांदे ने रब नाल। मैनू एक गल दस दे सजना वे साडा दोवां दा रिश्ता की जो ऐस जन्म विच बने आए ऐस जन्म विच बने आए जा पिछले जन्म दा सी। मैनू एक गल दस दे सजना वे साडा दोवां दा रिश्ता की मैनू करदा रहना वे पलकां दियां शामां तू कद फुल विछा देना हाय मेरियां रामां तू। मैं किन्नी क सोहणियां वे मेरे विच देखिया की। मैनू एक गल दस दे सजना वे साडा दोवां दा रिश्ता की दसी वे साडा दोवां दा रिश्ता की। गल मैम ये है भी तैनू जाड़ता करा जे कितने भुलिया हो मैं यही नज़रिया तैनू जाड़ता करा जे कितने भुलिया हो मैं दो ही लफ्ज़ ने मैम। सो तुहाडे जो लिखे हुए गीत ने तुसी हुण खुद भी गाना शुरू हुण आउण वाले समय दे विच किन्ने क समय बाद जो है दर्शक तुहाडे गीतां नूं सुन पाणगे? बस जल्दी ही मैम परमात्मा की मेहर नाल बहुत जल्द हो जा रहा जी म्यूजिक कंपनी वालों हो रहे ने कुछ गाने तो कुछ दिन बाद बॉम्बे जा रहे हैं। सो मैं दुआवां मांगदा सब दी कि भी मेरा अच्छा सफ़र रहे और अच्छे मेरे गाने जो मैं फिल्म भी कर रहा सो उहदे विच परमात्मा और सारे बड़े बुजुर्गों का माता का भैन भरावान का प्यार मिले मैनू आशीर्वाद मिले। बिल्कुल बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया साढ़े जुड़न के लिए। असं उम्मीद करते हैं कि आने वाला समा थोड़े लिए बहुत चंगा हो क्योंकि जो एक स्ट्रगल पीरियड तुम वेखना से वेख लिया तो हूँ मुड़ तो बुलंदियाँ छून का समा आ गया। थैंक यू शुक्रिया साढ़े जुड़न के लिए। सो ये सन हैरी हरपाल जिन्हें वालों लिखे हुए गीत गा के अजकल बेहद बहुत सारे सिंगर्स मशहूर हो गए पर हूँ समा आ गया हूँ यही अपने पैर से खड़े हो गए तो हूँ एक खुद भी मशहूर सिंगर राइटर तो कंपोजर तो पहले ही नहीं तो हूँ सिंगर भी बन गए। होर खबरों के लिए भी तुम जुड़े रहो द समा न्यूज़ के।